सर करना पड़ा है क्या इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो ठाकर? तो वाला क्यों कर रहा हूं मेहनत? इतनी मेहनत ठीक नहीं है वैसे तो। क्या ये नाली सफाई वाला काम ले लिया है तुमने? नाली सफाई कर रहे हो? अरे पड़ोगा मैं अंडा चढ़ेगा का देना साफ सफाई बना दूंगा। सफाई वाला काम अच्छा न लगा ठाकुर, देखो तुम पे ये जी काम मत कर करो। आई लव यू बेबी आई लव यू। ये जी उल्टे सीधे काम मत कर करो, हाँ बढ़िया ना काम कर करो रही है करो ना जी। चलो घर चलने वाला। देख देख ये नाली सफाई कर रहे हैं ऐसा, ये देखो जी। देखिए दोस्तों ये अपनी गांड खोल के खड़े हैं यहाँ जी जी हमारी वीडियो बना रहे हैं। ये देख नींव जारी रखने के लिए 8 नप्पो। का सारी वीडियो बना के माने छोड़ देने का कछु यार नप्पा करवा सबरी।